और इसीलिए हमें छींक नहीं रोकनी चाहिए। दरअसल जब भी हमारे नोज में डर्ट पार्टिकल्स या फिर जर्म्स चले जाते हैं तो हमारे दिमाग के पास सिग्नल जाता है कि इन्हें बाहर निकालना है, और फिर ब्रेन छींक की मदद से सभी डर्ट पार्टिकल्स को बाहर निकाल देता है। अब जब भी हमें छींक आती है तो वो 160 किलोमीटर पर आवर की स्पीड पे आती है। अब ऐसे में हमने अगर छींक रोकी तो वो प्रेशर हमारे अंदर ही रह जाएगा, जिससे हमारे लंग्स की पाइप फट सकती है, कानों का पर्दा भी फट सकता है और आंखों की नसों पे प्रेशर पहुंचने से आंखें की नसें लाल भी हो सकती हैं। और अगर तुम्हारी किस्मत खराब रही तो मौत।